हेलो गाइज, मैं डॉक्टर एस के सैनी आपके लिए लेके आया हूँ बहुत ही अच्छी सिरप जो कि आपको बहुत ही फ़ायदेमंद है। जिसका सबसे ज़्यादा यूज़ होता है, जो किसी भी पेशेंट को अगर ड्राई कफ है तो आप उसके खाने के बाद दिन में 3 बार 10-10 ml करके एस्कोरिल डी सिरप ले सकते हैं, जो कि आपको बहुत ही फ़ायदेमंद रहेगी। इस सिरप को लेने से आपकी खांसी बिल्कुल गायब हो सकती है। इसी प्रकार से दूसरी सिरप लेके आया हूँ टस्क्यू DX। यह भी ड्राई कफ के लिए है। किसी भी पेशेंट को अगर लॉन्ग टाइम से ड्राई कफ आ रहा है, ट्रीट नहीं हो रहा है, आप जा के थक चुके हो, तो एक बार इसका ज़रूर उपयोग करो। ये भी आपको खाने के